गाइस मैं कहूँ आप भी इसकी तरह वीडियो वायरल कर सकते हैं। ये भी ऐसी वीडियो बनाकर लाखों में व्यूज छाप रहा है। इनकी वीडियो वायरल होने का राज है फनी इफेक्ट। आप भी अपनी वीडियो में लगाकर अपनी वीडियो को ट्रेंडिंग में ला सकते हैं। मैं आपको देने वाला हूँ ट्रेंडिंग फनी इफेक्ट। वीडियो में एंड तक बने रहे। Bruh. What? What the fuck? और अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।